नमस्कार, मैं हूं कॉर्पोरेट योगी रजनीश और मेरा दृढ़ विश्वास है कि अच्छा स्वास्थ्य हर व्यक्ति का जन्मसिद्ध अधिकार है। इसी लक्ष्य से मैं इस चैनल के माध्यम से हस्त मुद्राओं के विषय में बताता हूं, जिनके इस्तेमाल से हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। क्या आप में ऊर्जा की कमी है? क्या आपको सर्दी जुकाम लगती है? क्या आपके हाथ पैर ठंडे रहते हैं? क्या आपका शरीर मोटा और थुलथुला है? क्या आपको मधुमेह की बीमारी है? क्या आपका यूरिया बढ़ा हुआ है? क्या आपको कफ, दमा, अस्थमा, सर्दी, जुकाम, निमोनिया, टीबी, साइनस के रोग हैं? क्या आपको हाइपोथायराइड की बीमारी है? यदि इनमें से एक भी किसी प्रश्न का उत्तर हाँ में है, तो कृपया सूर्य मुद्रा को अवश्य करें। सूर्य मुद्रा करने के लिए एक स्थान पर बैठ जाएं और अपनी रिंग फिंगर अनामिका यानी छोटी उंगली के पास वाली उंगली को अंगूठे के बेस से लगाएं और मुड़ी हुई उंगली को अंगूठे से हल्के से दबाएं। इस मुद्रा को सामान्यतः 15 मिनट ही करें। इसे करते हुए बैठना आवश्यक है। चलते फिरते हुए इस मुद्रा को नहीं किया जाता। इस मुद्रा को करने से शरीर में गर्मी आती है, मोटापा कम होता है, ब्लड शुगर और कोलेस्ट्रॉल कम होता है, शरीर में यूरिया पर नियंत्रण लगता है, अग्नि तत्व बढ़ता है, शरीर में गर्मी पैदा होती है, जिससे कफ, प्लूरेसी, दमा, अस्थमा, सर्दी, जुकाम, निमोनिया, टीबी, साइनस आदि के रोग दूर होते हैं और हाइपोथायराइड के रोगियों को भी आराम मिलता है। क्योंकि इसको करने से मेटाबॉलिज्म बढ़ता है, इस वजह से यह वजन को कम करने में भी सहायता देती है। बहुत गर्मियों के मौसम में और जिन लोगों को उच्च रक्तचाप है, उन्हें यह मुद्रा नहीं करनी चाहिए या कम करनी चाहिए। इस बहुमूल्य जानकारी को कृपया अपने रिश्तेदारों और मित्रों के साथ शेयर करें और मानव कल्याण के लक्ष्य को पूरा करने में सहयोग दें। आप सभी के अच्छे स्वास्थ्य और सुख शांति की मंगल कामनाओं के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद।